ये एंगलस कलर है जो लेदर पे लगाया जाता है और मैं एंगलस से इस बैग को डिज़ाइन किया हूँ जिससे कि खूबसूरती इसकी बढ़ जाए। और मैंने कोशिश की है कि पूरी तरीके से नया बना दूँ इस बैग को। और ये एंगलस ग्रीन कलर है, लाइट ग्रीन, आप देख सकते हैं, मैं दिखा रहा हूँ। और ये एंगलस येलो कलर है जो कि मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये एंगलस ग्लोसी है जिससे मैं वार्निश लगा रहा हूँ, ग्लोसी कलर। आप देख सकते हैं मैं कैसे कलर कर रहा हूँ ब्रश से। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है ये, ग्लोसी, हाई ग्लोसी एंगलस कलर है ये डिज़ाइन भी मैंने किया है इससे बैग न्यू हो जाए। इसको लगाने के बाद हमें 1 घंटे 2 घंटे तक छोड़ना होगा ताकि सही तरीके से ये सूख जाए। फिर इस पे एक कोट और करेंगे हम ताकि हमारा जो ब्राउनिश है बिल्कुल पूरी तरीके से इस पे चिपक जाए, ताकि कलर निकले ना, शाइनिंग इसकी बनी रहे। इसको लगाते समय एक चीज़ का ध्यान दें, फ़ैन में इसे छोड़ना है और अच्छे से इसको सूख जाने देना है, तभी इसको यूज़ में लाना है। जब ये सूख जाए तब थोड़ी सी भी नमी रहेगी तो चिपचिपाहट होगा, तो जब तक नमी ख़त्म ना हो जाए इसकी तब तक आपको इसको सुखाते रहना है। अब देख सकते हैं शाइनिंग बहुत अच्छे से कर रही है ये। बैग में पूरी तरीके से शाइनिंग आ गई है। एंगलस ग्लोसी कलर है ये कलर 600 से 700 के तकरीबन आता है एक बॉटल। लेदर कलर है ये, इसे आप किसी भी लेदर बैग पे यूज़ कर सकते हैं अगर आपको अपने बैग को न्यू बनाना हो तो।